हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आर्टिको टेक्नोलॉजीज। तो आज हमारे पास हमारे एक पुराने क्लाइंट आए हैं जिनका नाम है अब्दुल अजीम। हेलो। तो इनके पास एक IMEC सिस्टम है जो नॉन फंक्शनिंग है। इसके अंदर पता नहीं क्या इशू हो गया, ये कम्प्लीटली डेड हो चुका है। तो आज हम करेंगे इसका रियल टाइम डायग्नोसिंग। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो आर्टिको टेक्नोलॉजीज में। तो सबसे पहले हम थोड़ा इसको क्लीन कर लेंगे ताकि कोई फिजिकल डैमेज या चिपिंग वगैरह है तो देख लेंगे इंटरनल डैमेज वगैरह है क्या नहीं है। तो एज यूजुअल जैसे मैंने आपको बताया है कि आपको एक माइक्रोफाइबर क्लॉथ यूज करना है और उसको डायरेक्टली स्प्रे नहीं करना है मैक के ऊपर, आपको इस पे स्प्रे करना है। तो इसकी कंडीशन तो काफी बेहतरीन है और मुझे कुछ इंटरनल डैमेज या चिपिंग नहीं दिख रहा है। तो लेट्स स्टार्ट फॉर द डायग्नोसिस। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कौन सा मॉडल है। इसके नीचे की तरफ से सीरियल नंबर दिया हुआ है और एज पर सीरियल नंबर ये लेट 2013 अल्ट्रा स्लिम IMEC सिस्टम 21.5 इंच है। सबसे पहले हम इसका पावर कॉर्ड चेक कर लेंगे। ये अजीम सर ने लाया है पावर कॉर्ड। हमें 2 से 3 बार पावर ऑन ऑफ स्विच को प्रेस करना है। कभी कभी कोरोशन की वजह से पावर ऑन ऑफ स्विच में भी इश्यू आ जाता है। तो यहाँ पर हमें कोई रेस्पॉन्स या कोई डिस्प्ले ना कोई साउंड कुछ भी नहीं आ रहा है। अभी हम चेक करेंगे एक प्रॉपर फंक्शनिंग पावर कॉर्ड से, क्योंकि चांसेस है कि ये पावर कॉर्ड खराब हुआ रहेगा। ये हमारे पास एक टेस्टेड पावर कॉर्ड है। यहाँ पर इसका ऑन ऑफ स्विच है, नो रेस्पॉन्स। हम इसके अंदर एक और चीज़ कर सकते हैं खोलने से पहले। अगर आपके पास कोई USB पेन ड्राइव या फिर कोई USB हार्ड ड्राइव है जिसके अंदर LED इंडिकेटर है, तो आप क्या कर सकते हो, इसको कनेक्ट कर सकते हो इसके पोर्ट पे। इट कैन बी पेन ड्राइव या फिर हार्ड ड्राइव या फिर ऑप्टिकल माउस होता है। तो अभी हमने इसे कनेक्ट कर लिया है। अगर मैं पावर ऑन ऑफ बटन प्रेस करूंगा तो अगर इसके ऊपर LED इंडिकेटर आता है तो मतलब सिस्टम में पावर आ रहा है। अगर वो भी नहीं आ रहा है तो फिर हमें आगे फर्दर डायग्नोस करना है। तो ये अगर मैं बटन दबा रहा हूँ तो हमें इसके ऊपर कहीं पर भी LED इंडिकेटर नहीं ऑन हो रहा है। तो आई थिंक ये कम्प्लीटली डेड हो चुका है IMEC। तो अभी हमें इसे खोलना ही पड़ेगा। मैं इसे डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। कब से आपको ये इशू आने लगा? सर ये 4-5 दिन से 4-5 दिन से इशू आने लगा। कुछ पावर फ्लक्चुएशन वगैरह कुछ हुआ था घर में? ऐसा कुछ नहीं कुछ नहीं ना, लाइट वगैरह गई थी कुछ? नहीं जी, नथिंग ना, मतलब ऑटोमेटिकली चलते चलते बंद हो गया। जी बिल्कुल। ओके ओके ओके। तो अभी हम इसे डिसमेंटल या टीयर डाउन करेंगे। ये यूज करने से पहले मैं ग्लोव्स पहन लेता हूँ। ये एंटी स्टैटिक ग्लोव्स है विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर आप कोई कंपोनेंट को टच करोगे तो आपके बॉडी से जो भी इलेक्ट्रिक स्टैटिक चार्जेस रहेंगे वो अफेक्ट नहीं करेंगे कंपोनेंट्स को। तो आइए हम इसका डिसमेंटलिंग शुरू करते हैं। इसका जो डिस्प्ले है ये बॉडी से एक हाई क्वालिटी डबल साइडेड एडहेसिव टेप से चिटका हुआ है। तो इसे हम पहले निकाल लेंगे। हमें थोड़ा सा धीरे से अंदर स्लाइड करके इसे चारों तरफ घुमाना है। ज्यादा अंदर नहीं डालना है ब्लेड को, हार्डली 2 या 3 mm डालना है सिर्फ। हम इसे एक और बार कर लेंगे। इसके अंदर की तरफ 2 केबल हैं जो कनेक्टेड हैं, हमें इसे डिस्कनेक्ट करना है।
कंडीशन बहुत डस्टी है अंदर से। आई थिंक कभी खुला हुआ नहीं है ये। नहीं सर, फर्स्ट टाइम। फर्स्ट टाइम खुला हुआ। ये इसका स्क्रीन अलग हो चुका है, इसके हम साइड में रख देंगे। तो ये इसका इंटरनल पार्ट्स हैं, इसे हम बेसिक डस्टिंग कर लेते हैं, पहला थोड़ा क्लीन कर लेते हैं। तो यहाँ में हमने पहले बेसिक डस्टिंग कर लिया है। अभी हम फिर से चेक करेंगे इसे वर्किंग पावर कॉर्ड से। हम अपना वर्किंग पावर कॉर्ड ही चेक करेंगे। तो मैं पहले रफली आपको गो थ्रू करा देता हूँ। ये इसका लेफ्ट स्पीकर है, यहाँ पर इसका राइट स्पीकर है, यहाँ पर इसका पावर सप्लाई यूनिट है, ये हार्ड ड्राइव है, ये वेंटिलेशन फैन है, यहाँ पर पूरा मदरबोर्ड है। और यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हो, यहाँ पर रैम स्टिक्स हैं, यहाँ पर एक और दो रैम स्टिक्स रिमूवेबल है, लेकिन रैम स्टिक को चेक करने के लिए हमें पूरा मदरबोर्ड खोलना पड़ेगा। यहाँ पर 4 LED इंडिकेटर दिया हुआ है। जब हम पावर केबल कनेक्ट करेंगे तो ये LED ब्लिंक होना चाहिए, बट इसका LED एक भी LED ब्लिंक नहीं हो रहा है। तो या तो ये पावर सप्लाई यूनिट का इशू है या तो फिर ये मदरबोर्ड का इशू है। दिस आर द ओनली 2 ऑप्शंस, क्योंकि अगर LED लाइट नहीं आ रही है तो इस सिस्टम को पावर नहीं मिल रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, इंस्टेड ऑफ चेकिंग मदरबोर्ड जो इजीली अवेलेबल नहीं है, हम क्या करेंगे, एक वर्किंग पावर सप्लाई से इसको चेक करेंगे। हमारे पास एक इसी मॉडल का वर्किंग पावर सप्लाई यूनिट है। हाँ, अगर आपका पावर इंडिकेटर आ रहा है तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर इसका ऑन ऑफ स्विच है जो रिमूवेबल है। कभी कभी इसका ऑन ऑफ स्विच भी खराब होता है, तो आपको मल्टीमीटर के थ्रू इसकी कंटिन्यूटी चेक करना है। तो इससे आपको पता चल जाएगा इसका आपका पावर ऑन ऑफ बटन खराब है या नहीं है। ठीक है, अगर खराब है तो ये आप इजीली रिपेयर कर सकते हो, या तो फिर आप इसको यहाँ पर शॉर्टिंग करके भी इसको पावर ऑन कर सकते हो। बट अभी हमारा सिनेरियो जो है कंप्लीटली डेड है, तो हमें पावर सप्लाई ही चेंज करना पड़ेगा। मैं इसे पहले डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। सबसे पहले हमें यहाँ का 5 स्क्रूज निकालना है, जिससे इसके अंदर की स्टील प्लेट बाहर आ जाएगी। उसके बाद आप इसे निकाल देना है। ये इसका बेसिक स्ट्रिप है, इसे हम साइड में रख लेते हैं। अभी हमें पावर सप्लाई यूनिट निकालना है, जिसमें से हमें 1 2 3 4 स्क्रूज निकालना है। तो हम डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। ये 2-in-1 स्क्रू है जो हार्ड ड्राइव ब्रैकेट को होल्ड किया हुआ है और पावर सप्लाई को भी होल्ड किया हुआ है। तो हमें ये ब्रैकेट्स को निकाल देना है पहले। अभी हमें डिस्कनेक्ट करना है ये। आपको एक और चीज़ ध्यान रखना है, पावर सप्लाई यूनिट काफ़ी डेंजरस है, क्योंकि इसके अंदर हाई वोल्टेजेस करंट स्टोर होते हैं, बिकॉज इसके अंदर कैपेसिटर दिए हुए हैं। तो इवन आफ्टर डिस्कनेक्टिंग इट देयर आर सम पावर स्टोर्ड इनसाइड दिस। तो आपको हमेशा इसको साइड से ही होल्ड करना है, क्योंकि चांसेस है कि इसके अंदर अभी भी पावर स्टोर्ड है। क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो रिस्क का आइकन बना हुआ है, इट इज़ वेरी रिस्की टू हैंडल इट। तो आपको ध्यान से ही इसे हैंडल करना है, एज से पकड़कर। तो इसे जब मैं निकालूंगा तो मैं इसे साइड से ही पकड़ूंगा। इसके यहाँ पर और यहाँ पर कनेक्टेड है, इन्हें से डिस्कनेक्ट करना है। तो इसका पावर सप्लाई निकल चुका है, काफ़ी डस्टी है। लेट्स होप ये पावर सप्लाई का इश्यू हो, क्योंकि पावर सप्लाई इज अफोर्डेबल कंपेयर टू मदरबोर्ड, क्योंकि मदरबोर्ड इसका काफ़ी कॉस्टली आता है। तो इसे मैं साइड में रख देता हूँ। अभी हम फिट करेंगे इसके अंदर एक टेस्टेड वर्किंग पावर सप्लाई, जिससे हमें पता चल जाएगा अगर ये लगाने के बाद चालू हो जाता है तो इट वॉज एन इशू विद द
पावर सप्लाई ओनली। तो इसे हम कनेक्ट कर लेते हैं। आपको ध्यान देना है आपका पावर कोड निकला हुआ हो, पावर कोड कनेक्टेड ना हो, क्योंकि ये काफ़ी रिस्की प्रोसेस है। ये 2 स्क्रू लग चुके हैं। आपको घाई नहीं करना है, आपको प्रॉपर सारे स्क्रू लगा के ही टेस्ट करना है। तो अभी हमारे पावर सप्लाई यूनिट इंस्टॉल हो चुका है। तो अभी हम डिस्प्ले लगाने से पहले एक बार पावर केबल कनेक्ट करके देख लेंगे। अगर ये एलईडी लाइट आ रही है तो हमें मालूम पड़ जाएगा कि क्या इशू था। तो इसे मैं पहले कनेक्ट कर लेता हूँ। वेरी गुड, इसकी एलईडी लाइट आ चुकी है, आप देख सकते हैं अंदर। अभी मैं इसे ऑन करता हूँ। तो शुरू करूँ, मैं इसे ऑन करूँ? जी बिल्कुल सर। तैयार हो? जी। युवा वगैरह पढ़ लिया आपने? पढ़ ली। चलो ठीक है, क्या बात है, कॉन्ग्रेचुलेशंस, Thank you, आपका sir. सिस्टम चालू हो चुका है। थैंक यू। तो लकीली इट वाज नॉट अ इशू विद द मदरबोर्ड, या जी। आपका पावर सप्लाई यूनिट खराब हो चुका है। जी फिर भी अभी इसे कंफर्मेशन करने के लिए हम इसका एक बार डिस्प्ले लगा के चेक कर लेंगे। जी ओके, इसे मैं शट डाउन कर लेता हूँ। पहले हम इसे वापस डिस्कनेक्ट कर लेंगे। पहले हम डिस्प्ले लगाने के लिए टेम्परेरी सेलो टेप लगा लेंगे। तो अभी आपका डिस्प्ले चालू हो जाएगा, बंद मालूम पड़ जाएगा हमें। चलो कॉन्ग्रेचुलेशन वंस अगेन, Thank you, आपका sir. मशीन Thank you पे very much. सिर्फ पावर सप्लाई यूनिट का इशू है, बाकी जी। परफेक्ट चल रही है मशीन। जी जी। और एक और चीज मैं आपको बता देता हूँ वीडियो बंद करने से पहले, ये जो पावर सप्लाई है, इट इज नॉट रिकमेंडेड टू रिपेयर दिस, इट इज ऑलवेज रिकमेंडेड टू रिप्लेस दिस यूनिट लॉन्ग टर्म ड्यूरेबिलिटी के लिए, ताकि वो लॉन्ग टर्म के लिए चले। अगर आप इसे रिपेयर करोगे तो अगर इसके अंदर कुछ इशू होगा तो इसकी वजह से आपका मदरबोर्ड या दूसरा कोई पार्ट खराब हो सकता है। तो हमारे हिसाब से आपको ये रिप्लेस करना चाहिए इंस्टेड ऑफ रिपेयरिंग। भले ही कॉस्टिंग थोड़ा ज़्यादा हो, लेकिन इट इज़ रिकमेंडेड कि आप इसको रिप्लेस ही करें। ओके, तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का रियल टाइम डायग्नोस्टिक इन फ्रंट ऑफ क्लाइंट मिस्टर अब्दुल के सामने। आई होप इनको भी पसंद आया होगा ये वीडियो। जी बिल्कुल सर। ठीक है, इन्हें हम प्राइसिंग थोड़ी देर में बता देंगे। तो हमारे चैनल को लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब जरूर करें, ये भी हमारे सब्सक्राइबर ही बन चुके हैं। बहुत जल्द मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। बाय।